हाय गाइस, वेलकम बैक। आज तैयारी हो रही है एक ट्रिप पे जाने की। अभी बहुत ज़्यादा गंद पड़ा हुआ है हर जगह पे। आई एम करंटली पैकिंग। ये मेरा मेकअप बैग है जिसमें अभी मैंने मेकअप नहीं डाला बिकॉज आई एम नॉट रेडी। उसके अलावा मैंने बैग में सब कुछ रख लिया, अपनी क्रीम, बॉडी क्रीम, एक बीनी क्योंकि अभी ऊपर सर्दी है, और इसके अंदर ये टॉयलेट बैग है, इसके अंदर टूथब्रश वगैरह और सब कुछ है। बट या अभी बहुत ही chaotic सिचुएशन है, बट आई एम गेटिंग रेडी एंड काफ़ी कुछ रख लिया है। मगर अभी मैंने सोचा एक कप कॉफ़ी कर लेते हैं और फिर तैयारी करते हैं। मैं होटल में पहुंच के आपको सब कुछ आराम से दिखाऊंगी। अभी बहुत ही chaotic सिचुएशन है, सब कुछ ऊपर नीचे पड़ा हुआ है। बट या सी यू। मैं आप लोगों को एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइफ हैक्स सिखाना चाहती हूँ, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जब भी आप पैकिंग कर रहे होते हैं तो आप कोई ना कोई चीज़ भूल जाते हैं अपने मेकअप की। लाइक कभी कभी आप मैस्कारा भूल जाते हैं, कभी कोई लिपस्टिक रह जाती है पीछे। सो लाइफ हैक ये है कि जैसे आप रेडी हो रहे हैं, आप मेकअप कर रहे हैं, योर डेली रूटीन मेकअप, जस्ट एवरी डे लुक, तो जो जो चीज़ आप हाथ में पकड़ेंगे आप उसे इस्तेमाल करेंगे। लेट्स से आई विल लाइक यूज़ दिस स्टिक। whenever I'm done using it, I'll just put it in my makeup bag। के साथ साथ जैसे मैं कोई चीज़ इस्तेमाल कर लूँगी उसे मैं मेकअप बैग में रखती जाऊँगी। इस तरह कोई चीज़ भी मिस आउट नहीं होगी, क्योंकि जो मैं इस्तेमाल नहीं करनी उसे लेके जाने का फ़ायदा नहीं। जो जो मैं इस्तेमाल करती जाऊँगी वो मैं साथ साथ रखती जाऊँगी, एंड दैट इज़ एक्चुअली अ रियली गुड वे टू डू इट। सो या, जस्ट अ बोनस लाइफ हैक। तो गाइस, अब हम पहुंच आए हैं अपने होटल में, और यहाँ का रूम बहुत खूबसूरत है। जैसे आप एंटर होते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एरिया है जहाँ पे आप अपनी जैकेट्स वगैरह लगा सकते हैं। मैंने तो अभी अपनी वेस्ट उधर रख दी है, शूज़ भी उतार लिए हैं। और ये भी एक बैग है और दूसरा बैग अभी बाद में आएगा। हियर इज़ अ स्टैंड टू आयरन योर क्लोथ्स। इस साइड पे एक शावर है। दिस इज़ द बाथरूम। जैसे कि आप देख सकते हैं सब कुछ है यहाँ पे। आई एम ग्लैड मैं अपना हेयर ड्रायर नहीं लेके आई, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी हेयर ड्रायर है। एक मेकअप मिरर, और इसके लिए भी मैं बहुत खुश हूँ, बिकॉज जब भी आप कहीं जाएं और वहाँ पे एक मेकअप मिरर ना हो तो बहुत मसला होता है। एंड गाइस, लुक एट द शावर, इट्स अ रेनफॉल शावर, सो प्रिटी। और उसके बाद अब यहाँ से पाएँ तो ये है मेन रूम, और ये स्टेयर्स ऊपर जाते हैं, और ऊपर भी 2 सिंगल बेड्स हैं। यहाँ से मैं आपको व्यू दिखाती हूँ रूम का। बाहर एक बालकनी है और वहाँ से ये पूरा व्यू नज़र आता है। वेरी प्रीटी। बाहर यहाँ पे आगे गोल्फ एरिया है और साथ लेक्स हैं दोनों साइड्स पे, और पिछली साइड भी होटल की गोल्फ के लिए, और वहाँ पे भी लेक्स हैं उस पूरे एरिया में। एंड इफ़ यू लुक अप हियर, आप देख सकते हैं 2 सिंगल बेड्स। चलिए मैं आपको वो दिखाती हूँ ऊपर जाके। ये देखने कितनी इंटरेस्टिंग स्टेयर्स हैं। जैसे आप स्टेप करते हैं इन पे, ये डिफरेंट साइड्स पे इनकी शेप है बनी हुई। बहुत प्यारा डिज़ाइन है। ये है वो पूरा एरिया। यहाँ पे अपना ध्यान रखना पड़ता है कि सर ऊपर ना लगे। There is a plant and the beds. So yeah, really cute area। और नीचे चलते हैं। But yeah, this is the room. I'm really happy, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि आप किसी होटल में जाते हैं और वहाँ का रूम इतना बुरा होता है, इतना तंग और इतना टाइट, एंड इट्स जस्ट बैड। बट दिस वन
is exceptionally beautiful. And yeah, this is my clothes. I'm wearing very simple, just leggings and like a top with some socks. So yeah, now it's time for a walk and some dinner. ये होटल के बाहर एक जो सबसे बड़ा लेक था उसकी वीडियो है। होटल के ऊपर एक जगह थी जहाँ पे जैसे कह सकते हैं एक जैसे छत बना हुआ था, उधर ऊपर जाके मैंने ये वीडियो बनाई है। द व्यू इज़ रियली प्रेटी। यहाँ से आपको डिफरेंट लेक्स नज़र आ रहे हैं, मगर जो सामने है वो सबसे बड़ा है। वहाँ पे आप फ़िशिंग भी कर सकते हैं और कनूज़ में भी जा सकते हैं। एंड हियर आई एम वॉकिंग बैक टुवर्ड्स द होटल एंड इट वाज रेनिंग। और वापस जाते साथ मैंने कंफर्टेबल से कपड़े पहन लिए, जस्ट टी शर्ट एंड सम रियली कंफर्टेबल ट्राउजर्स एंड या। और उसके बाद था डिनर टाइम। इससे हम एक छोटे से रेस्टोरेंट में आए। ये अटैच था होटल के साथ, बट इट वाज रियली क्यूट। और यहाँ पे सुबह के 6 बज रहे हैं एंड आई वोक अप एंड लुक एट द सनराइज़। इट्स रियली रियली नाइस। मैं हमेशा सुबह जल्दी उठती हूँ। मेरी पूरी फैमिली को मैं बहुत वियर्ड लगती हूँ क्योंकि मैं सुबह छुट्टी वाले दिन भी 6 बजे या 7 बजे उठ जाती हूँ, और बाकी मेरी पूरी फैमिली 10 या 11 बजे आराम से उठते हैं। सो बट इट्स अ हैबिट एंड आई लाइक इट। और फिर हमने ब्रेकफ़ास्ट किया। ब्रेकफ़ास्ट बहुत मज़े का था और रेस्टोरेंट भी बहुत प्यारा था। और नाश्ता कर लेने के बाद हमने सोचा क्यों ना एक मॉर्निंग वॉक पे जाएं। और यहाँ पे हम लेक के पास आए हैं और यहाँ से बहुत अच्छा व्यू था। सुबह सुबह का टाइम था, धूप निकली भी थी। और यहाँ पे कुछ लोग एक्चुअली डिप करने आए थे सुबह सुबह इस ठंडे पानी में। मुझे बहुत हैरानगी हो रही थी ये देख के कि लोग इतने ठंडे पानी में भी जाके नहाते हैं, बट इट्स अ थिंग। और उसके बाद हम एक साइड पे एरिया था जहाँ पे छोटे छोटे समर हाउसेस बने हुए थे। कुछ प्राइवेट थे और कुछ आई थिंक वो होटल जो था वो ओन करता था, मगर बहुत प्यारे थे। और वहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं थे, बट इट वाज अ नाइस एरिया। और यहाँ पे हमें ये हॉर्सेस नज़र आए। देखें कितने क्यूट हैं ये सारे, इतने फ्लफ़ी से, बट दे आर रियली क्यूट। सो गाइस आई एम हैविंग अ हॉट चॉकलेट क्योंकि हम अभी थोड़ी देर पहले वॉक करने गए थे, मगर इस वक्त मौसम काफ़ी क्लाउडी हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं द डार्क क्लाउड्स। सो या आई एम जस्ट हैविंग अ हॉट चॉकलेट। रूम की लाइटिंग बहुत अच्छी है, आई रियली लव इट। सो या जस्ट करंटली एंजॉयिंग सम हॉट चॉकलेट। हम लोग होटल में बैठ के बोर हो रहे थे, इसलिए हमने सोचा क्यों ना बाहर जाके थोड़ा सा एक्सप्लोर करें टाउन को। यहाँ पे एक्चुअली एक टाउन एरिया था करीब में ही, इसलिए हमने सोचा कि हम उधर जाके देखते हैं कि वहाँ पर क्या है। और ये एक बहुत अच्छा डिसीजन था। उस टाउन के एक साइड पे थोड़ी सी शॉप्स थी, कुछ खास नहीं, जस्ट द यूजुअल। और टाउन के बिल्कुल दरमियान में ये एक पार्क बना हुआ था जो कि बहुत ही क्यूट था। वहाँ पे बहुत ज़्यादा बच्चे भी थे और काफ़ी लोग थे जो वॉक कर रहे थे पार्क में। सो इट वाज अ रियली नाइस एरिया एंड आई एम रियली ग्लैड दैट वी वेंट देयर बिकॉज वी रियली एंजॉयड आवरसेल्फ एंड वी हैड अ रियली गुड टाइम। एंड नाउ इट वाज टाइम फॉर डिनर। इससे मैं यहाँ पे रेडी हो गई हूँ और ये मेरा आउटफिट है। शायद आपको याद हो गया ये जो जर्सी मैंने पहनी थी ये मेरे हैम्बर्ग वाले हॉल ब्लॉग में थी, इन केस यू वंडरिंग। और पहले हमने एक कप कॉफ़ी ली और उसके बाद मैंने ये एक गोरमे पिज़्ज़ा ऑर्डर किया एंड या इट वाज क्वाइट डिलिशियस। हाय गाइस, आज लास्ट डे है, हमारी पैकिंग हो चुकी है एंड नाउ विल हैव सम ब्रेकफास्ट एंड देन वी विल लीव। This is one.
हाय गाइस, आई एम मोस्टली डन विद द पैकिंग। मैंने सोचा क्यों ना आपको मैं अपनी स्किन केयर रूटीन दिखाऊं कि मैं कौन से प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ, क्योंकि अभी मैं सब कुछ पैक कर रही थी एंड आई स्टिल हैव टाइम बिफोर चेकआउट, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपको थोड़ा बहुत दिखा दूँ। लेट्स स्टार्ट विद मेकअप रिमूवर। मैं ये क्लिनिक की मेकअप रिमूविंग बाम यूज़ करती हूँ, टेक ऑफ द डे। इसे आप हाथों में लगा के जैसे थोड़ा रब करें तो ये मेल्ट हो जाती है, और फिर आप इसे फेस पे लगा के मेकअप जो सा है आराम से उतार सकते हैं। और उसके बाद यू विल नीड टू वॉश इट ऑफ, और उसे वॉश ऑफ करने के लिए मैं ये यूज़ करती हूँ। ये एक कोरियन ब्रांड है, वो उसका क्लेंज़र है ये बहुत ही अच्छा क्लेंज़र है अगर आपकी ड्राई स्किन है तो। आई रियली लाइक दिस वन। नेक्स्ट मेरे पास मैंने एक्चुअली एक न्यू टोनर लिया है, दिस वन। ये बहुत अच्छा है अगर आपकी ड्राई स्किन है, स्किन को बहुत सूट करता है, और मुझे इससे काफ़ी ज़्यादा मेरी स्किन को काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, सो आई कैन डेफिनेटली रिकमेंड इट। और उसके अलावा ये मेरे फेवरेट प्रोडक्ट्स हैं। ये स्नेल म्यूसिन, ये आजकल बहुत पॉपुलर है, आपको सारे कहीं नज़र आएगा टिकटॉक वगैरह पे, यूट्यूब पे भी, और ये वाकई ही बहुत कमाल की चीज़ है। मेरे पास दोनों है, क्रीम भी और ये सीरम भी। सबसे पहले मैं टोनर यूज़ करती हूँ, उसके बाद ये सीरम, और उसके बाद ये स्नेल क्रीम, और इनका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। उसके अलावा अगर ये ज़्यादा मैं नाइट टाइम पे यूज़ करती हूँ, डे टाइम ज़्यादा ये क्रीम यूज़ करती हूँ। ये देख सकते हैं ऑलमोस्ट एम्प्टी होगी है। ये मैंने फार्मेसी से ली थी, और ये आप आँखों पे भी लगा सकते हैं। इट्स वेरी एलर्जी फ्रेंडली एज वेल, तो इसलिए मैं यूज़ करती हूँ। ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छी है ये। और डे टाइम के लिए मैं ये सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ। ये भी एक कोरियन ब्रांड की सनस्क्रीन है, और ये भी बहुत पॉपुलर है। और जिस दिन मेरा ये बाम यूज़ करने का ना दिल हो, उस दिन मैं अगर क्विकली मेकअप रिमूव करना हो तो मैं माइसेलर वाटर यूज़ करती हूँ, और आप देख सकते हैं इट्स ऑलमोस्ट एम्प्टी। ये बिल्कुल खाली हो चुका है ऑलमोस्ट मुझे गिरा देना चाहिए इसे। और लिप बाम की जगह पे आई यूज़ वैसलीन। आई थिंक इट्स जस्ट द ओल्ड फेथफुल। वैसलीन आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, आपके ड्राई पैचेस हों, नोज़ की साइड्स पे यूज़ कर सकते हैं, और लिप्स पे डेफिनेटली। सो या ये थी मेरी स्किन केयर रूटीन। Hi guys, we're finally home. It was a nice trip, and yeah, I don't have anything else this time. I hope आपने vlog enjoy किया होगा, और प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें।